अस्सलामुअलैकुम, मैं पीस बी अपॉन यू। यू आर वॉचिंग देवनार डायरीज़ और मैं एक नए वीडियो के साथ आपके सामने हाज़िर हूँ। और फिर से इस बार इंशाअल्लाह इस वीडियो में आपको दो कोटा अदन बकरों की नायाब जोड़ी बताऊँगा जो अवेलेबल है फॉर सेल। और जैसा कि आप देख सकते हैं दोनों ही 25 से 30 किलो के अदंत बच्चे हैं और दोनों ही कोटा नस्ल के बहुत ही बेहतरीन कलर में। तो ये अवेलेबल है फॉर सेल। जो भी भाई इंटरेस्टेड हैं जल्द से जल्द कांटेक्ट कीजिए आरिफ भाई को। आरिफ भाई का नंबर मैंने वीडियो में और डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। 8128017017 इनका नंबर है। तो प्राइसिंग और ट्रांसपोर्टेशन डिटेल्स के लिए कांटेक्ट कीजिए। इसके अलावा और भी अगर आपकी कोई रिक्वायरमेंट है तो आप आरिफ भाई से बात कर सकते हैं, वो आपको बकरे अवेलेबल करा देंगे, चाहे बकरो हो, पट है, ब्रीडर है या फिर गाबन बकरियाँ या फिर बग्स हो। तो जो भी रिक्वायरमेंट है स्पेशली कोटा और तोतापारी में तो आरिफ भाई प्रोवाइड करा देंगे। और जैसे कि चैनल के प्राइज़ विनिंग कॉन्टेस्ट में भी हिस्सा लीजिए, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला है, उस वीडियो को भी देखिए। इस वीडियो के बारे में बताइए आपको वीडियो कैसा लगा, आपका फीडबैक दीजिए, कमेंट कीजिए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयरली, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को दबाइए ताकि आपको न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो आज के लिए बस इतना ही। अंटिल देन पीस। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।